तो आज की सुबह मुझे स्विच ऑफ से ऑन विकी एंड 64 करते हैं, फिर मेरा कुछ भूख लग जाती है, फिर पपीता खाने का सही तरीका अपना अलग ही होता है। मस्त काट के उसे आराम आराम से काटना एंड फिर मतलब देख लो यार। तो फिर मैं अकेले अकेले पपीता खाता हूँ। उसके बाद जैसे ही मैं बाहर निकलता हूँ विकी एंड 64 एकदम मुस्कुराते हुए मेरे को मिलते हैं। आज इनको सर्टिफिकेट मिला है, इन्होंने कंप्यूटर ट्रेनिंग करी थी, एकदम फुल खुश होते हैं आज इन्हें कंप्यूटर सर्टिफिकेट मिला है। सो वहाँ से शाम होते ही मैं निकल जाता तो भाई के साथ थोड़ा सा घूमने के लिए। भारत माता की झंडा देख के दिल खुश होता, फिर पहुंच जाता अपने सस्ते मरीन ड्राइव देख के यार अलग ही मजा आ जाता है यहाँ के व्यू का। और पैदल चलने में तो अलग ही फील आ रही होती है कि मुंबई के मरीन ड्राइव में। वहाँ से हम घर की तरफ निकल जाते हैं, फिर मुझे थोड़े से कपड़े लेने होते हैं, एक टी शर्ट लेनी होती है, एक शॉर्ट्स लेने होते हैं जो हमें मिलती नहीं है। फिर हम पहुंच जाते हैं जूस पीने, कुछ नहीं तो भाई जूस पीते हैं एंड जूस पी के आज का सामान वामान लेके हम निकलते हैं घर की साइड। एंड इस व्लॉग को करते हैं यहीं पे खत्म। सो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, बाय।